बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकार अहमद और आप देख रहे हैं पाक बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। जी तो फ्रेंड्स, आपने आवाज़ सुनी होंडा CG125 2017 मॉडल जो 30,000 किलोमीटर चली हुई है। उसके इंजन से काफ़ी अजीब सी आवाज़ें आने लग गई हैं। अभी तक आपने ये आवाज़ जज कर ली होगी। अगर आपने ये आवाज़ जज की है तो प्लीज़ हमें कमेंट्स में बताएं कि ये आवाज़ आपको किस चीज़ की लग रही है। मुझे तो इसकी ये आवाज़ टाइमिंग गियर की लग रही है, यानी केम गरारी की आवाज़ है। और इसकी जो केम गरारी है वही हमने रिप्लेस करनी है। उसके लिए हमें इसका हेड सिलेंडर और मैग्नेट साइड खोलनी पड़ेगी। आजकल महंगाई का दौर है। इस बाइक की ये जो आवाज़ है हमने इंतहाई कम कीमत में मुकम्मल तौर पे ख़त्म कर देनी है। जो इसका साउंड है आपने पहले वाला सुन लिया होगा। जब हमने इसका काम कंप्लीट करना है उसके बाद भी आपको साउंड चेक करवाएंगे, आपको अंदाज़ा हो जाएगा इंतहाई कम कीमत में जो इसकी ये आवाज़ है बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। इंजन का जो साउंड है बिल्कुल जेन्युइन तरीके से हो जाएगा, क्योंकि हमने इसकी जो एडजस्टमेंट है इस तरीके से करनी है कि केम गरारी जिस भी कंपनी की आप डालेंगे इंशाल्लाह आवाज़ नहीं आएगी। केम गरारी डालने के लिए आपको इसका हेड, इसका सिलेंडर और मैग्नेट साइड खोलनी पड़ेगी। अगर आप चाहते हैं हेड के वॉल रिप्लेस करवाना या वालों का कोई इशू है तो फिर ही आपने वाल्व्स भी रिप्लेस करवाने हैं, अदरवाइज़ वाल रिप्लेस करवाने की ज़रूरत नहीं है। तो आपने वाल को ओपन नहीं करना, वाल को नहीं खोलना, जस्ट हेड खोल लेना है। उसके बाद सिलेंडर की बारी आ जाती है। इसी तरह अगर आप चाहते हैं कि आपने इसके रिंग तब्दील करने हैं तो फिर आप उसके पिस्टन को सिलेंडर से बाहर निकाल लें, अदरवाइज़ बाहर निकालने की ज़रूरत नहीं है। 30,000 किलोमीटर ये बाइक चली हुई है। इसका जो हेड सिलेंडर है फर्स्ट टाइम ओपन हो रहा है। आज से पहले ना तो इसके रिंग तब्दील हुए हैं और ना ही इसकी जो केम गरारी है, टाइमिंग गियर है, वो रिप्लेस हुआ है। अभी हम इसकी केम गरारी जो छोटी टाइमिंग गियर है वो निकालना है जो क्रैंक शाफ्ट के ऊपर होता है, और उसके लिए आपको पुलर की ज़रूरत पेश आएगी और साथ में आपको गन की ज़रूरत पेश आएगी। और हम निकाल रहे हैं गन की मदद से। बहुत इजी है, ज़ोर कम लगता है। रमज़ान शरीफ का महीना है इसलिए गन का इस्तेमाल करना बेहतर है। अगर आपके पास गन अवेलेबल नहीं है तो 22 नंबर की चाबी या रेंच की मदद से भी आप निकाल सकते हैं। अभी बारी आ गई है फिटिंग की। आप देख सकते हैं होंडा 125 डीलक्स की जो केम गरारी है, टाइमिंग गियर है, होंडा CG125 यूरो 2 न्यू मॉडल जितनी भी बाइक्स हैं उनमें इजीली फिट हो जाती है, एक ही होती है। और क्रॉनलिफान कंपनी की हम टाइमिंग गियर इस्तेमाल कर रहे हैं जिसकी कीमत भी इंतहाई मुनासिब है और क्वालिटी भी इंतहाई ज़बरदस्त है। क्वालिटी का आइडिया आपको वीडियो के एंड में हो जाएगा जब हम आपको फिट करने के बाद इसका साउंड चेक करवाएंगे, क्योंकि इस बाइक की हमने सिर्फ़ और सिर्फ टाइमिंग गियर ही रिप्लेस करना है। इसके अलावा और कोई भी चीज़ रिप्लेस नहीं करनी, ताकि आपको ये ना लगे कि टाइमिंग गियर के अलावा किसी और चीज़ की भी आवाज़ हो सकती है। क्रॉनलिफान के टाइमिंग गियर के साथ आपको एक अदद पिन, उसकी वाशल, छोटा टाइमिंग गियर और बड़ा टाइमिंग गियर मिल जाता है। वीडियो के एंड में हम आपको इस बाइक पे आने वाले टोटल एक्सपेंस के बारे में बताएंगे कि अगर आप अपनी बाइक का टाइमिंग गियर रिप्लेस करें तो कितना खर्चा होगा। पुराना और नया टाइमिंग गियर आपके सामने है। अभी बारी आ जाती है छोटे टाइमिंग गियर को इंजन की क्रैंक शाफ्ट के ऊपर फिट करने की। इसके ऊपर एक डॉट आपको नज़र आ रहा होगा। जो क्रैंक शाफ्ट के ऊपर आपको काटर नज़र आ रही है जिस पे मैग्नेट फिट होता है, उसके बिल्कुल आपने सामने रखना है। उसको आप किसी भी चीज़ से मेजर कर सकते हैं, आपको पता चल जाए कि ये बिल्कुल एग्जैक्ट काटर के सामने है। अगर टाइमिंग गियर के ऊपर जो डॉट है आगे पीछे हो जाए तो आपकी बाइक मिसिंग करेगी, स्टार्टिंग में प्रॉब्लम करेगी या तो स्टार्ट ही नहीं होगी। तो अब इसको फिट करने के लिए पुराना टाइमिंग गियर आपने नए टाइमिंग गियर के आगे रखना है। किसी भी पुराने पुलर की मदद से आपने हल्की हल्की चोट लगा के इसको शाफ्ट के ऊपर फिक्स कर लेना है। अगर आप फिक्स नहीं करेंगे, डायरेक्ट पुलर की मदद से इसको फिट करेंगे तो जब आप फिट कर रहे होंगे तो ये टाइमिंग आउट कर देगी, यानी शाफ्ट के ऊपर से टाइमिंग गियर की जो टाइमिंग है आउट हो जाएगी। उसके लिए फिर आपको पुलर की मदद से टाइमिंग गियर को बाहर निकाल कर दोबारा से फिट करना पड़ेगा, और जब आप बाहर निकाल के दोबारा फिट करेंगे तो ये आवाज़ पैदा करने लग जाएगी।
इसको फिट करने का सबसे बेस्ट तरीका यही है, आप पुलर की मदद से बिल्कुल इसी तरीके से फिट करेंगे तो आपको कोई किसी किस्म की प्रॉब्लम नहीं आएगी। बिल्कुल ईजीली आप फिट कर सकते हैं अपनी बाइक में, अगर आपके पास टूल्स हैं। अगर आपके पास टूल्स अवेलेबल नहीं हैं तो बेहतर यही है कि आप किसी मैकेनिक के पास जाके टाइमिंग गियर रिप्लेस करवा लें। अल्हम्दुलिल्लाह छोटा टाइमिंग गियर फिट हो चुका है। फिट करने के बाद भी आपने इसकी टाइमिंग एक बार चेक कर लेनी है और टाइमिंग बिल्कुल परफेक्ट है। उसके बाद आपने इसकी जो टाइमिंग गियर वाली बड़े टाइमिंग गियर वाली पिन है इसको चेक कर लेना है। अगर ये पिन लूज़ हो तो आप नया टाइमिंग गियर डाल भी देंगे तो फिर भी आपकी बाइक की जो आवाज़ है ख़त्म नहीं होगी। अगर खुदा न खास्ता आपकी बाइक के इंजन केस के अंदर ये पिन लूज़ हो जाए तो आपने पिन ओवर साइज़ की डाल देनी है। रबड़ का रिंग आपने अच्छी क्वालिटी का डाल लेना है। उसके बाद आप देख सकते हैं ये जो डॉट आपको बड़े टाइमिंग गियर पे नज़र आ रहा है और छोटे टाइमिंग गियर पे, इनको आपस में आपने ज्वाइन करके ही फिट करना है बिल्कुल इसी तरीके से। अगर आगे पीछे रखेंगे तो फिर वही टाइमिंग आउट हो जाएगी, आपकी बाइक में काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती हैं। बस आपने इन टाइमिंग के निशान को चेक कर लेना है। उसके बाद आपने पिन को लुब्रिकेट करने के बाद फिट कर देना है। समद बाउंड लगाने की या सिलिकॉन लगाने की ज़रूरत नहीं है अगर जो क्रैंक केस बिल्कुल ठीक हालत में हो, पिन लूज़ ना हो तो। फिटिंग अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल 100% क्लियर हो चुकी है। अभी बारी है पिन के आगे आपने स्प्रिंग रख लेना है। स्प्रिंग अगर जो ना फिट आ रहा हो तो ग्रीस लगा के फिट कर लेना है। मैग्नेट के सील और छल्ले रिप्लेस करने के बाद आपने सर्किट प्लेट को फिट कर देना है। सर्किट प्लेट के 3 अदद बोल्ट्स होते हैं, तीनों को आपने बारी बारी टाइट करना है। अगर आप एक को फुल टाइट करने के बाद दूसरे को फुल टाइट करेंगे तो हो सकता है कि सर्किट प्लेट टूट जाए। तो आपने इस चीज़ का ख़ास तौर पे ख्याल रखना है कि तीनों को थोड़ा थोड़ा करके आप टाइट करेंगे तो आपकी बाइक की जो सर्किट प्लेट है बिल्कुल परफेक्ट तरीके से इंजन के अंदर बैठ जाएगी और लीकेज होने के भी कोई चांसेस नहीं है और ना ही आपकी बाइक की जो सर्किट प्लेट है इंजन की वो क्रैक होगी। सर्किट प्लेट फिट करने के बाद आपने मैग्नेट को अंदर से अच्छी तरह साफ़ करने के बाद बिल्कुल परफेक्ट तरीके से काटर के ऊपर बिठा के फिट करना है और ऊपर से वाशर रखनी है। वाशर रखने के बाद आपने नट लगा के नट को मखसूस टॉर्क के मुताबिक टाइट कर देना है। गन की मदद से टाइट करना हो या आप रैचेट की मदद से टाइट करें वो आपकी मर्जी है। उसके बाद आप देख सकते हैं जो टाइमिंग गियर है उसको हम लुब्रिकेट कर रहे हैं ताकि इंजन स्टार्ट होने से पहले यहाँ पे ऑयल आने में थोड़ा टाइम लगता है, उस वक्त तक ये लुब्रिकेट रहे। अभी इस बाइक के जो रिंग है पिस्टन के वो हमने रिप्लेस कर दिए हैं क्योंकि जब भी आप हेड सिलेंडर खोलें आपकी बाइक ज़्यादा चली हो और जेन्युइन पिस्टन पे चल रही हो तो बेहतर यही है कि आप उसके रिंग तब्दील कर दें। अदरवाइज़ आप खोल के दोबारा जब फिट करेंगे हो सकता है आपकी बाइक का इंजन स्मोक मारने लग जाए, इंजन से ऑयल कम होना शुरू हो जाए। तो जो पिस्टन के ऊपर इन वाली साइड होती है वो आपने कार्बोरेटर वाली साइड पे ही करनी है, यानी इनटेक वाल वाली साइड पे, बड़े वाल वाली साइड पे। पिस्टन फिट करने के बाद आपने पिस्टन का लॉक परफेक्ट तरीके से बिठा लेना है। उसके बाद सिलेंडर की बारी आ जाती है। उससे पहले आपने रॉकर चेक कर लेने हैं। रॉकर के अंदर फ्री प्ले हो तो आपने रॉकर पिन तब्दील कर देनी है या उसकी वाशर तब्दील कर देनी है। अदरवाइज़ आप ऐसे भी फिट कर सकते हैं क्योंकि हमें इसकी आवाज़ जो है टाइमिंग गियर की लग रही थी, इसीलिए हमने इसके रॉकर वगैरह बिल्कुल भी तब्दील नहीं किए। जस्ट हमने इसकी जो है टाइमिंग गियर वही रिप्लेस किया है आपके सामने और इसके रिंग रिप्लेस किए हैं। रिंग का आवाज़ से कोई तल्लक नहीं है। जब कभी भी आप अपनी बाइक का हेड सिलेंडर खोलें तो आप कोशिश करें जो उसके जैन होते हैं और सीलें होती हैं वो आप ज़रूर रिप्लेस कर दें। तो अभी बारी है हेड फिट करने की। हेड फिट हो चुका है। उसके चारों बोल्ट्स जो स्टड वाले होते हैं उनको लगा देना है। लगाने के बाद उनके अंदर याद रहे कि वाशल्स भी होती है, एक एक वाशल आपने ज़रूर रखनी है। आमने सामने के स्टड आपने टाइट करने हैं ऑपोजिट साइड के और मखसूस टॉर्क के मुताबिक आपने टाइट करने हैं। थोड़े थोड़े करके चारों स्टड्स को आपने टाइट करना है। उसके बाद पुश रॉड की बारी आ जाती है। पुश रॉड को आपने रॉकर के अंदर अच्छी तरह बिठा लेना है। जब आपको लगे कि ये बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बैठ गए हैं फिर आपने उसके ऊपर टैपर पट्टी कस देनी है। अदरवाइज़ पुश रॉड रॉकर के अंदर सही तरह ना बैठे तो ये इंजन के अंदर गिर जाते हैं। बाहर निकालने के लिए आपको हेड सिलेंडर दोबारा से खोलना पड़ेगा। अब पुश रॉड को हमने थोड़ा थोड़ा ऊपर वाली साइड से लुब्रिकेट किया। उसके बाद टैपर्ड पट्टी हम फिट कर रहे हैं। टैपर्ड पट्टी के अंदर 2 अदर डावल्स होती हैं फ्रंट पे और बैक पे, उनके बोल्ट्स को आपने अच्छी तरह टाइट कर देना है। कार्बोरेटर हड्डी आप देख सकते हैं, कार्बोरेटर हड्डी के रबड़ को रिंग को चेक करके आपने कार्बोरेटर हड्डी भी फिट कर देनी है। उसके बाद स्लाइड को अच्छी तरह साफ़ करने के बाद इसको कार्बोरेटर में फिट करके कार्बोरेटर को आपने बाइक के साथ फिट कर देना है। इसके बोल्ट्स को अच्छी तरह टाइट कर देना है और बेहतर यही है कि जब भी आप कार्बोरेटर को खोलें इसको अच्छी तरह वॉश करने के बाद ही फिट करें।
प्लग भी वही पहले वाला ही फिट कर रहे हैं। प्लग को साफ़ करने के बाद आप प्लग को भी अच्छी तरह फिट कर दें। उसके बाद बारी आ जाती है टैपर्स एडजस्ट करने की। होंडा CG 125 यूरो 2 न्यू मॉडल जितनी भी बाइक्स हैं 0.08 mm की फिलर गेज की मदद से आपने इसके टैपर्स को एडजस्ट करना है। टैपर्स एडजस्ट करने के हवाले से डिटेल वीडियो अलग से भी अपलोड की हुई है और पिस्टन के अंदर रिंग फिट करने के हवाले से डिटेल वीडियो भी पहले अपलोड की हुई है। अगर आपने वो वीडियोज़ अभी तक वॉच नहीं की तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। टैपर्स एडजस्ट करने के बाद आपने सिलेंसर फिट कर लेना है। सिलेंसर फिट करने से पहले आपने सिलेंसर की वाशर रख लेनी है, अदरवाइज सिलेंसर से प्रेशर लीक होगा, आपको साउंड में बिल्कुल भी मज़ा नहीं आएगा। और हमने इसका सिलेंसर भी वॉश किया है, आपने भी इसका सिलेंसर ज़रूर वॉश करना है। उसके बाद आपने बाइक को टैपर कवर लगाए बगैर एक बार स्टार्ट करके ऑयल पंप आपने चेक कर लेना है। आप देख सकते हैं ऑयल आना शुरू हो चुका है। और उसके बाद अगर आपने ऑयल तब्दील ना किया हो तो आप इसका इंजन ऑयल भी ज़रूर रिप्लेस कर लें। किसी भी अच्छी कंपनी का आप इंजन ऑयल यूज़ कर सकते हैं। बाइक को स्टार्ट करने के बाद हमने ऑयल पंप चेक किया। ऑयल पंप चेक करने के बाद आपने एक बार फिर टैपर्स चेक कर लेने हैं। अगर टैपर्स लूज़ हो गए हों तो आपने उसी गेज की मदद से दोबारा से एडजस्ट कर लेने हैं, अदरवाइज़ ज़रूरत नहीं पेश आएगी। उसके बाद अभी हम आपको इसका साउंड भी चेक करवाते हैं कि अब इसका साउंड कैसा है। पहले चूंकि ये बाइक 30,000 कुछ किलोमीटर चली हुई थी, अभी आप रीडिंग देख रहे हैं 10,000 कुछ किलोमीटर चली हुई है, क्योंकि इसकी हमने मीटर रीडिंग पीछे की है। कस्टमर की रिक्वायरमेंट के मुताबिक कस्टमर ने ये बाइक सेल करनी थी, इसीलिए हमने इसका कम बजट में, इंतहाई कम बजट में इसका ये सारा काम क्लियर किया है। जी तो दोस्तों, आपने इसकी आवाज़ भी चेक कर ली। अल्हम्दुलिल्लाह आवाज़ 100% क्लियर हो चुकी है। अभी आपको इसका कुछ एक्सपेंस बता देते हैं। इसकी केम गरारी हमने रिप्लेस की है, हाफ किट, मैग्नेट सील, छल्ले, इसके इंजन ऑयल और पिस्टन के रिंग वगैरह भी तब्दील किए हैं। अगर आप यही सारा काम किसी और कंपनी का करवाते तो तकरीबन 10,000 के करीब बिल बन जाना था, विद लेबर चार्जेस, इंजन ऑयल, हर चीज़ बीच में ऐड करके। अभी जो बिल बना है तकरीबन इसका 4800 रुपये बिल बना है। 4800 रुपये में ये सारा काम हो चुका है। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।